मुलेठी मुलेठी गुणों का खजाना होती है। ये एक रसायन औषधि है। इसका एक महत्वपूर्ण गुण होता है, ये कफ शामक होती है, कफ निसारक होती है, यानी कफ को शरीर से बाहर निकालने का काम करती है। तो अगर आपको क्रोनिक कफ की शिकायत है, पुरानी खांसी से परेशान है, तो इतने टुकड़े को एक ग्लास पानी में डालकर अच्छे से उबाल लें। जब वो पानी आधा रह जाए तो उसे गुनगुना ही पी लें। ऐसा आप लगातार 15 दिन तक करें। किसी भी तरह का कफ, किसी भी तरह की खांसी की समस्या आपकी पूरी तरह से दूर हो जाएगी।